Daytona for the watch, Prezi plain Jane. Hello ji, assalamu alaikum and welcome back to Shan Vlogs. So guys, today it's gonna be our fourth hunt of the season. निकले अभी तकरीबन कोई 2:30 बज रहे, 2:30 मिनट, 1:30 बज रहे होते या 2:30 बज रहे होते हैं, पता नहीं क्या बज रहे होते हैं। लोग नींदें पूरे कर रहे हैं और पता नहीं हम लोग क्या कर रहे हैं। Jaba! Becam pe pentelar că m-am răzut carburi. Vedeți biseră, dar पर कोई आओ Agora a videira agora. अच्छा तो गाइस, और लास्ट 2 पिनटेल्स टिल नाउ 30 का स्कोर है। बस पैकअप करने का टाइम है। बहुत ही अच्छा स्कोर रहा, बहुत ही अच्छा हंट रहा। स्पेशल थैंक्स टू तैमूर भाई जिन्होंने आज ये हंट हमें खिलाया भी और हमने खाया भी और खेला भी, दोनों किया। सीनियर हंटर से बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ गेन किया और तब तक के लिए यही, सी यू इन द नेक्स्ट हंट। अनफॉर्चुनेटली वी डोंट हैव अ कैमरा गाय टुडे। ये भी अभी तैमूर भाई को रिक्वेस्ट किया कि एक वीडियो बनाए, सो शूटिंग वगैरह की कोई वीडियो सही नहीं आई। जो शॉर्ट कैम ने कैप्चर किया वही है और देखते हैं। लांबी होता डब दे बरं चढ दे पुली पुली इथं पुली सरळ उभं